आपको क्रॉनिक कफ है, काफ़ी लंबे समय से आपको खांसी चल रही है, काफ़ी दिनों से आप परेशान हैं खांसी से, और जब भी ये खांसी आपको चलती है तो काफ़ी देर तक ये खांसी चलती है, आप खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं। ऐसी सिचुएशन में आपको काली मिर्च का इस्तेमाल करना है, ब्लैक पेपर का इस्तेमाल करना है। जब भी आपको खांसी चले तो आपको ब्लैक पेपर का एक दाना, काली मिर्च का एक दाना लेना है, उसे चूसना है सिर्फ। कुछ ही समय बाद आपकी खांसी कम हो जाएगी। ऐसा आपको नियमित करने से बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा खांसी में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू सो मच।